इंटरनेट चलाने वाले कीड़ों मकोड़ों, आइए हम आपको बताते हैं खेत के कागजात कैसे भरें। देखिए कुछ इस प्रकार है। खाता संख्या भरना है, जिसमें खेसरा संख्या भरना है, जिसमें रकबा यानी कि रकबा भरना है, डिसमिल या कट्ठा आपका कितना है ये भरना है। उसके बाद भरना है चौहद्दी, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। ये सब अलग अलग खेत है, जैसे पूर्व में है फलाना आदमी के, पश्चिम में है चिन्ना आदमी के, दक्षिण में है फलन के, पूर्व में है फलन के, ये सब भरना है। अब यहाँ पे जो है अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं, क्योंकि ये मोबाइल नंबर इसलिए दिया जा रहा है कि कोई भी समस्या है वो फ़ोन कर सकता है कर्मचारी। और आपको हम आगे की ओर बताते हैं।